एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना आसी। तो बर्तमान जहाँ सूचना मिली राज्य को पुणी फेरी ताती। यह स्थिति आगक जारी रहीपाग विभाग आसंता 5 दिन प्रबल खरा को नहीं विभिन्न जिला को येलो वार्निंग जारी कर। तेज आश्वस्तिर खबर यह 20 तारीख बेलू पागर सामान्य परिवर्तन आसीपे। से दिन राज्यर किसी अंचल हालुका वर्षा आवार संभावना रही। तेज आगक ओडिशा केते प्रतिशत खरा रही सहित केउं जिला प्रति केते मात्रा बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा आवार संभावना अधिक रही से नहीं संपूर्ण अपडेट जाना। किंतु पूर्व वीडियो को गोटे लाइक करूँ और वीडियो टी आपको सांगसाथी मानक अधिक मात्रा सेयार करूँ। जदि आम चैनल आप प्रथम थर वीडियो देखते चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखुँ जहाँद्वारा प्रत्येक दिन पाणीपाग संबंधी लेटेस्ट अपडेट आपण सर्वप्रथम आम चैनल माध्यम पाइपर। तो बर्तमान मिलता सूचना अनुसार 21-22 तारीख में राज्यर किसी अंचल प्रबल और अति प्रबल वर्षा आवार संभावना रही। सेहीपरि भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र वैज्ञानिक उमाशंकर दास कहते वर्तमान राज्य मध्य को उत्तर पश्चिम तथा पश्चिम दिगर शुष्क वायु प्रवाहित होउछि। यार प्रभाव में आगामी 3 दिन मध्य दिन तापमात्रा आहरी 2 ରୁ 4 डिग्री वृद्धि पाइबार संभावना रही। ग्रीष्म प्रभाव को दृष्टि रखी 5 दिन येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग। 18-19 तारीख में खरार प्रकोप अधिक रहिबो। किछि जिल्ला रे तापमात्रा 43 ରୁ 45 डिग्री रेकर्ड कर संभावना रही। सेहीपरि 19 तारीख पर्यंत पाग शुखिला रहिबो। 20 तारीख में दक्षिण और किछि स्थान में हालुका वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी मारिबार संभावना अधिक रही। कोरापुट, मालकानगिरी, गजपति और कंधमाल जिलार 1 ରୁ 2ଟି स्थान में वर्षा होबार संभावना अधिक रही। 21 और 22 तारीख में एक निम्नचाप सृष्टि होबार संभावना रही। यार प्रभाव में उत्तराभ्यंतरण और झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, केन्दुझर, मयूरभंजर 1 ରୁ 2ଟି स्थान में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा होबार संभावना अधिक रही। से सतर्क रुहतु। वीडियो रिपोर्ट न्यूज टाइम।